दोस्तों, एक डिलीवरी बॉय किसी के घर में पिज्जा डिलीवर करने आता है, लेकिन वो आदमी बोलता है पर मैंने तो कोई ऑर्डर नहीं दिया था। तभी वो आदमी अपने बहन को घर के अंदर से बुलाने लगता है। जैसे उसकी बहन घर के बाहर आती है, वो उससे पूछने लगता है, लेकिन उसकी बहन भी मना कर देती है। तो आखिर इस पिज्जा को डिलीवर किसने किया? दोस्तों, तभी वो डिलीवरी बॉय बोलता है इसका पेमेंट हो चुका है, और उस पार्सल में लिखा हुआ नाम बोलता है, जो कि उन दोनों में से किसी का भी नहीं था। दोस्तों, तभी वो आदमी बोलता है, अरे हाँ, वो तो मेरी दोस्त है, शायद उसी ने ऑर्डर किया होगा। और ये बोलकर वो उस पिज्जा को ले लेते हैं। लेकिन दोस्तों, थोड़ी देर के बाद इनके साथ जो होने वाला है वो तो इन्होंने कभी सोचा भी नहीं होगा। दोस्तों, वो पिज्जा लेके वो अंदर चले जाते हैं और वो दोनों लोग इस पिज्जा को फटाफट खा लेते हैं। पिज्जा खाते ही वो दोनों बेहोश हो जाते हैं। दोस्तों, इनके बेहोश होते ही वो डिलीवरी बॉय घर के अंदर आता है और उनके सारा सोने का सामान और तिजोरी में रखा पैसा लेकर वहाँ से चला जाता है। थोड़ी देर बाद जब उस औरत का पति घर में आता है, वो उन लोगों को बेहोश देखता है, उनको जगा देते हैं। तभी वो उनको पूरी कहानी बताते हैं। तो दोस्तों, देखा आपने, जरा सी लालच के चक्कर में इनका इतना बड़ा नुकसान हो गया। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर करें।